इधर को आया, थ्योरी ऑफ लोंडियाबाजी समझा देता हूँ मैं। लैंडस्टीन का सवाल क्या था ये बताओ। लोंडिया का स्क्वायर बराबर लोंडे का स्क्वायर माइनस 2 लोंडे। अब लोंडिया थी अकेली में। नाजिम, अगर उस लड़की से प्यार हो गया ना तो एक जोड़ी जूती जरूर दिलानी है यार उसे। ये पूरा स्टोर खुलवा दिया उसके लिए, पहले हिसाब में तो निकल गया तेरा नाम। यहाँ को आज अभी अल्बर्ट लैंडस्टीन ने क्या गया, एरिया ऑफ लोंडिया इक्वल टू 2 गुणा 2 से लोंडे की गुणा कर दी। सही है, हम 3 जने खड़े थे वहाँ पे। लोंडिया का एंगल 30 बना। अब यहाँ को आ जाओ, जैन से जैन कट गया, नाजिम से नाजिम कट गया, बचे 2 जने।